हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम जा रहे हैं, एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह है, बहुत ही काम, पानी, नेचर, कैसे मिनी जंगल, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हम अब NH4 पे हैं। कैसे जाना है मैं आपको ऑन द वे दिखाती हूँ। सो लेट्स बिगिन आवर जर्नी। अब हम सोनेटी की तरफ चल रहे हैं। एक खूबसूरत सा नज़ारा, विंडफैन, पहाड़, रास्ता, सामने देख रहे हैं आप विंडफैन। किसी का फोटो शूट चल रहा है। बहुत ही बढ़िया नज़ारा। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम पहुंच गए हैं फाइनल डेस्टिनेशन। थोड़ी भीड़ है, इस तरफ देख सकते हैं। इस तरफ अब नीचे जाना है। देखिए आसपास पूरा है ना, बारिश का मौसम है, कितना ग्रीन हुआ है। ये जगह बहुत ही शांत, बहुत ही अच्छी है। इस तरफ राइट साइड जो ये सिक्योरिटी गार्ड खड़े हैं, ये गौशाला है। अब हम NH4 हाईवे से वहाँ से फेयरफील्ड मेरठ से राइट की तरफ मुड़ेंगे तो सोनट्टी गांव है। सोनट्टी गांव से इधर आएंगे तो ये एग्जैक्टली नाम है हुणसेवारी, श्री सिद्धेश्वर तपोभूमि हुणसेवारी। अभी यहाँ से हमें चलते हुए, पार्किंग इधर ही लास्ट है, 2 व्हीलर हो या फिर 4 व्हीलर, यहाँ से नीचे की ओर चलते जाना है। देखिए कितना बढ़िया है नज़ारा, ग्रीन रास्ता, बहुत ही बढ़िया। चलते हुए हम नीचे की तरफ जा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, ये है मंदिर। जंगल, ग्रीन, बहुत बढ़िया नज़ारा। ये हम ऊपर से नीचे की तरफ आ गए। तो पानी का आवाज़ सुनाई दे रहा है। जो थोड़े लोग चलते हुए जा रहे हैं, ये है मंदिर। अब हम मंदिर की तरफ आ चुके हैं। सो आज है वीकेंड, बहुत सारे लोग आए हैं। ये है मंदिर।
बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। पानी का आवाज़ आप सुन सकते हैं। इस तरफ है मेन मंदिर। ये शिव जी का मंदिर, यहाँ देख सकते हो पानी। ऊपर की ओर से बहता हुआ इस तरफ आता है। ऑलरेडी थोड़ी देर पानी में खेल रहे हैं, पिक्चर्स ले रहे हैं। फिर से हम मंदिर को पीछे छोड़कर आगे जा रहे हैं। मंदिर से थोड़ी आगे आते ही ये जो राइट साइड पानी बह रहा है, उस तरफ हम जा सकते हैं। बच्चे बड़े पानी एंजॉय कर सकते हैं। अब हम पानी की तरफ आ चुके हैं। देखो उधर ऊपर से पानी मंदिर से होकर इधर से बहता हुआ आ रहा है। बच्चे भी एंजॉय कर रहे हैं। ये फिर से पानी मंदिर की तरफ से होकर इधर नीचे जा रहा है। और थोड़ा अंदर की तरफ लेने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं कि खेती चल रही है।
यहाँ देखो खेती। अंकल अपने भैंसों को चिल्ला रहे हैं। यहाँ देख रहे हैं कितनी हरियाली, खेती का काम चल रहा है। देखिए किसान हमारे लिए कितना मेहनत करता है। हर एक अनाज का दाना इम्पोर्टेंट है, सो प्लीज़ डोंट वेस्ट द फूड। इतना मेहनत करते हैं। देखिए किसान कितना तकलीफ ले रहा है। मुझे पर वजन गिरा दिया। विंडफैन की तरफ बढ़ते हुए